एक सिंपल सवाल है दोस्तों, इंडिया में हर साल या तो फ्लड आता है या ड्रॉट आता है, कहीं पानी ज्यादा पड़ता है या कहीं कम पड़ता है। इसकी प्रॉब्लम क्या है, इसकी वजह क्या है? क्या नेचर है या गवर्नेंस है या सिस्टम है? अगर आपका सवाल का जवाब है अनकंफर्टेबल है तो आज हम उसी बारे में बेट टॉक शो में बात करेंगे आगे की। तो आज जो हम बात करने वाले हैं इंडिया के क्लाइमेट चेंज की और अल नाइनो की। दोस्तों, अल नाइनो पैसिफिक ओशंस में होता है। जब पैसिफिक ओशन बहुत गर्म हो जाता है तो उसकी वजह से जो है ऐसी हमारे वेदर पैटर्न शिफ्ट हो जाए जिसको अल नाइनो कहते हैं।